कहानी बताता हूँ केरला की। केरला वो जगह बताई जाती है जहां पर 100% एजुकेशन। यहाँ पर बताया जाता है कि भाई कोरोना वायरस से लड़ने में एजुकेशन बड़ी काम आई। पर दोस्तों आज एक हथनी वहां पर गई और वहां पर उसे खाने को कुछ दिया गया, एक पाइनएप्पल दिया गया। वो हथनी वहां पर रोज आती थी, अक्सर आया करती थी और गांव वाले जो है वो उसको अक्सर कुछ ना कुछ खाने के लिए दिया करते थे। लेकिन आज उसे एक पाइनएप्पल दिया गया और वो पाइनएप्पल जैसे ही उसने खाया तो उसके मुंह में ब्लास्ट हुआ, क्योंकि उस पाइनएप्पल में काफी सारे पटाखे वटाखे लगे हुए थे। जब उसने वो पाइनएप्पल खाया तो उसका मुंह पूरा छिल गया और तड़पते तड़पते वो वहां से भागी। जब वो तड़पते तड़पते वहां से भागी तो उसने इस बात का ध्यान रखा कि मैं किसी गाड़ी से ना टकरा जाऊं, मैं किसी आदमी से ना टकरा जाऊं, मैं किसी को हर्ट ना कर दूं, मैं किसी बाइक को हर्ट ना कर दूं, मैं कुछ ना कर दूं ऐसा। और वो वहां से तड़पते तड़पते वहां से भागी और उसके बाद एक नदी में जाके उसने दम तोड़